दोस्तों ये हमारी मशीन BS23 जो कि फुल्ली डबल कट मशीन है। इसमें आपको 0 से लेकर 25 mm तक के सारे वायर स्ट्रिप करने को मिलते हैं। और आज हमारे पास है डिश वायर, 2 कोर का एल्यूमिनियम वायर और घर की हाउस वायरिंग। तो चलिए बताते हैं आपको ये मशीन कैसे काम करती है।